easy go. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। और ये मेरा न्यू वीडियो है सोलो वर्सेस स्क्वाड। वैसे तो स्क्वाड वर्सेस स्क्वाड है, लेकिन मेरे पूरे टीममेट तीनों मर जाते हैं स्टार्टिंग में ही। पूरा लास्ट तक अकेले जाता हूँ। तो देखो फ्रेंड, अच्छा लगे तो लाइक करना। तो इधर हम लोग नोवा जा रहे थे, जा नहीं पाए किसी वजह से, तो हम लोग मेल्टा उतरे। तो भाई और गेम साउंड नहीं आ रहा है कोई वजह से, भाई थोड़ा गड़बड़ी हो गई थी। अभी सही कर दिया हूँ, अभी नेक्स्ट वीडियो से आएगा, लेकिन अभी थोड़ा गड़बड़ हो गई थी। तो इधर हम लोग मेल्टा में अभी मैं फ़िलहाल एक को नॉक किया हूँ। देखो भाई लोग, मेरे दो टीममेट गए, 1 नंबर 4 नंबर। मेरा पूरा ध्यान इधर था। अभी इधर मैं मारूंगा वो दोनों, दो बंदे। देखो ये भागते हुए आ रहा था। अब ये तो शायद से बॉट रहेगा, अभी रियल बंदा आएगा। यही मारा है मेरे दोनों टीममेट्स को, दोनों को क्या तीनों को यही मारा है। इसका टीममेट आ रहा है उधर से भागते हुए, उसको भी फिनिश करूँगा। चलो भाई, इसको शॉटगन से निपटा दिया मैं। मेरे को इधर फुट स्टेप आ जाते हैं फ्रेंड, तो इधर आके लूटना चालू कर देता है। ये बहुत भागता है भाई, इसको हटाता हूँ। और फ्रेंड सॉरी यार, ये वीडियो में गेम साउंड नहीं है, तो रियली सॉरी। फिर एक बॉट दिख जाता है मेरे को। तो इधर ऐसे ही मेरे 5 किल हो जाते हैं, मैं निकल जाता हूँ। तो मैं कोचिंग आ जाता हूँ, मेरे को गाड़ी वाले दौड़ाते हैं भाई। एक आता है, इसको नॉक करता हूँ, वो लो है, भाग जाता है नीचे। तो वापस इधर आता है, मारता हूँ, उसका तीसरा भी आ जाता है। इधर फिनिश। तब तक एक भागते हुए आते रहता है उधर से, भाई उसको भी फिनिश करता हूँ। तब इधर एक गाड़ी से पुश करता है मेरे पे। तो इस पे मैं M4 का स्प्रे देता हूँ, फिर भाई इसके बाद ग्रोजा निकाल के देता हूँ भाई होलोग्राफिक से। भाई क्या स्प्रे था, हाँ एक भी गोली नहीं लगती है। फिर इधर देखता हूँ मैं, मेरा टीममेट बताता है बंदा है, तो मैं अपना डीपी निकाल के इसको फिनिश करता हूँ। तो इसको मारने की कोशिश करता हूँ फ्रेंड, मरता नहीं है। अभी उतना अच्छा खेल नहीं पाता हूँ। तो इधर लास्ट बंदा रहता है, मैं पूरा स्मोक इधर उधर फेंक देता हूँ।
आ जाता है इसको भी मारते हैं। तो फ्रेंड्स चिकन डिनर, और फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक करो और सब्सक्राइब करो फ्रेंड्स, सपोर्ट फ्रेंड्स, सब्सक्राइब एंड शेयर, लाइक।